वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल MRS न्यूज। तो आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं बहुत ही अच्छी खुशखबरी, क्योंकि यहाँ पे न्यूज आई हमारे पास के जो झांसी ललितपुर की सीट से यहाँ पे चुनाव लड़ रहे थे अनुराग शर्मा, जो कि बीजेपी पार्टी से थे। तो उन्होंने कहा है कि हम झांसी और ललितपुर में यहाँ पे मेट्रो ट्रेन की शुरुआत करेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं आगे न्यूज। जो अनुराग शर्मा थे तो इन्होंने अपने घोषणा पत्र यानी कि जो चुनाव के पहले इन्होंने कह दिया है कि हम सरकार द्वारा स्वीकृत 2000 करोड़ के पैकेज के तहत बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे एवं मेट्रो ट्रेन की शुरुआती कार्य के लिए ठोस कदम उठाएंगे। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है यहाँ पे झांसी ललितपुर वालों के लिए, क्योंकि इन्होंने कहा अगर ये चुनाव जीतते हैं बीजेपी की तरफ से हैं जो है अनुराग शर्मा, ये चुनाव जीतते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, बहुत ही अच्छी खबर है, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे और मेट्रो ट्रेन की शुरुआत यहाँ पे की जाएगी। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी है, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे पहली बार झांसी ललितपुर में यहाँ पे मेट्रो ट्रेन की शुरुआत की जाएगी। तो यहाँ पे यात्रा करनी भी आसान हो जाएगी। जैसे आप लोगों ने देखा हुआ है इलाहाबाद साइड, दिल्ली साइड, यहाँ पे मेट्रो ट्रेन की सुविधाएं हैं, लेकिन यहाँ पे झांसी जैसे ज़िले में यहाँ पे तो बहुत ही अच्छी खबर है। बहुत ही अच्छा होगा अगर यहाँ पे मेट्रो ट्रेन आएगी। तो ये थी खुशखबरी झांसी और ललितपुर वालों के लिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। बस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आगे मिलते हैं, आगे बताएंगे, जो आगे अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे इन्होंने अपने घोषणा पत्र में क्या क्या कहा, क्या क्या करेंगे ये झांसी और ललितपुर के लिए। तो अगली वीडियो का इंतजार कीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो।